बड़ा आलीशान व्यू है। ये हम आए हुए हैं नगर पार्कर म्यूजियम में। अस्सलाम वालेकुम यार, सुबह का टाइम है, मैं रेडी हो चुका हूँ। और नोमान भाई का बहुत शुक्रिया, हमारी बहुत खिदमत की इन्होंने, बहुत शुक्रिया। फ्रॉम मिठी नोमान अली जुनेजो, सैंडाडोश, मेहरबानी की। थरकोल देख रहे हो, माशाल्लाह थरकोल अमेजिंग। अल्लाह पाक थरकोल को कामयाब बनाए। तुमने अपने आप को ठीक तरह से देखा नहीं ना, यही तो मुश्किल है। भगवान ने कितनी अच्छी तरह तुमको सजा कर इस दुनिया में भेजा है। तुमने अपने आप को ठीक तरह से देखा नहीं ना, यही तो मुश्किल है। भगवान ने कितनी अच्छी तरह तुमको सजा कर इस दुनिया में भेजा है। यहाँ व्यू की पिक्चर निकाल रहे थे, बड़ा आलीशान व्यू है ना, बड़ा आलीशान व्यू है। अल्लाह अकबर। पिक्चर वगैरह निकाल रहे थे नाम के लिए। अगर इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो यहाँ के आ रहा होगा या नीचे लिंक होगा, फॉलो कर दो यार। I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling for nobody else but you. You caught my eye, and I've got a feeling I'm falling. Show me the ring and I'll
nobody else but you. I've got a feeling I'm falling for nobody else but you. I'm flying high, but show me the ring and I'll jump right through. Show me the ring and I'll jump right through. Show me the ring and I'll jump right through. I used to. Through. I used to. Through. I used to. Through. I used to. अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम आए हैं भोलेसर मॉस्क। वल्लाह आलम क्या इसकी स्टोरी है, सामने बोर्ड लगा पड़ा है, आपको मैं दिखा देता हूँ, आप पॉज करके पढ़ सकते हो। ठीक है, ये बोर्ड लगा पड़ा है, आप पॉज करके पढ़ सकते हो। देखते हैं अंदर क्या सिचुएशन है। ऑलमोस्ट 140 किलोमीटर्स कवर किए हैं। मिठी से डायरेक्ट आए हैं, थोड़ा बहुत रुके थे। जी हाँ बिलर करे चंदा में से यार, ये मॉस्क मैं नहीं जा सकता, मेरे जूते पहने हुए हैं, उतारूँगा पहनूँगा बहुत देर लगेगी, तो आपको दिखानी थी। व्यू कर लो। मॉस्क है, इसकी बेसिकली स्टोरी कोई रियल स्टोरी नहीं है। कोई बोलते हैं वल्लाह आलम जिन्होंने बनाई थी, या कोई लोग बोलते हैं मतलब इसकी कोई प्रूफ ट्रू स्टोरी नॉट अवेलेबल। ठीक है, बाकी आगे कारूंझर माउंटेन्स हैं, वहाँ चलते हैं। और कोई इतना ख़ास कोई मंदिर है वहाँ है, अगर वहाँ जाना होगा तो वहाँ जाएंगे, वरना ऐसा ख़ास कुछ भी नहीं है। यार यहाँ भोलेसर की मस्जिद, बस सीधा थोड़ा सा चलते हैं, आगे कोई मंदिर है, उसको देखते हैं क्या उसमें खास बात है। ओल्ड मंदिर कोई लग रहा है। अहमद को वहाँ खड़ा किया है, नीचे बाइक नहीं उतर सकती ना, रिस्क नहीं ले सकते यार, तो अहमद अली को, कज़न मेरे को, वहाँ खड़ा किया है। मैंने बोला मैं राउंड लगा के आता हूँ, क्या मसला है। ये मंदिर है यार, देख लो आप, कि पुराना कोई ओल्ड टाइम का है। ठीक है, मतलब पूरा डिस्ट्रॉय हो गया है, लेकिन फिर भी कुछ यहाँ के मतलब कदीमी, यहाँ के कुछ लोगों ने इसको वापस बनाने की कोशिश की है। ठीक है, अंदर पता नहीं कौन से बुत वगैरह रखे हुए हैं, मतलब अंदर पता नहीं क्या रखा हुआ है, वल्लाह आलम कौन सी मूर्ति वगैरह रखी हुई है, लेकिन कुछ भी नहीं रखा हुआ। यहाँ से तो ऐसे ही लग रहा है, अंदर चल के देखते हैं।
वो तारें वगैरह भी दी हुई हैं क्योंकि इसको गिरने का ख़तरा है। ये कारूझर के माउंटेन्स बड़े प्यारे लग रहे हैं। तो चलते हैं यहाँ से, मैं बाइक की तरफ जा रहा हूँ। इंशाल्लाह नगर जाते हैं, नगर से फिर वापसी का सफ़र तय करते हैं। देखते हैं मिठी जाते हैं या सलामकोट में स्टे करते हैं या वापसी, वो तो आपको। बाकी ये वीडियो बस नगर तक होगी, नगर के बाद मैं इसको एंड कर दूंगा वीडियो को, क्योंकि बहुत बड़ी वीडियो बन गई है ना। और वापसी की फिर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा इंशाल्लाह। भाई इंस्टाग्राम पे जिसने फॉलो नहीं किया फॉलो कर दो, ठीक है। सब्सक्राइब लाजमी, शेयर करो दोस्तों के साथ, टूरिज़्म को सपोर्ट करो। यार डैम बना हुआ है यहाँ पे, और यहाँ पे पार्क भी बनी हुई है ज़बरदस्त किस्म की, लेकिन घास नहीं है। झूले वगैरह भी बच्चों के लिए लगे हुए हैं। और यहाँ पे शायद ये मस्जिद है, मस्जिद बनाई हुई है, लेकिन यहाँ पे वॉशरूम है। ये मस्जिद है मगर कुछ भी नहीं है इबादत करने के लिए। गवर्नमेंट का पैसा ऐसे ही ज़ाया होता है, कहाँ भी चले जाओ, जहाँ पूरे पाकिस्तान ऑल ओवर द पाकिस्तान चले जाओ, गवर्नमेंट का पैसा ऐसे ही ज़ाया होता है। मॉस्क है, इसका ख्याल नहीं रखा गया। अभी अंदर तो कुछ नहीं पड़ा हुआ। ये हम आए हुए हैं नगर पार्कर म्यूज़ियम में, आपको दिखाते हैं। कैमरा रखा, बहुत ही आला म्यूज़ियम है। हालत ख़राब लगी पड़ी है। गोप्रो की बैटरी ख़त्म हो एक्शन कैमरा की बैटरी ख़त्म हो चुकी है। तो अहमद अली को देख के आया हूँ, वो कुछ सामान भी बाइक में पड़ा हुआ है। गोरा पांजो, ये है कारोंझर माउंटेन है अपना, मतलब माउंटेन टूरिस्ट प्लेस बनाया हुआ है। इतना कोई ख़ास नहीं है यहाँ पे ना। व्यू देख सकते हो मेरे पीछे ना, बेहतरीन व्यू है। और बेहतरीन, मतलब अल्हम्दुलिल्लाह। आगे कुछ लोहे की पुल वगैरह बनी हुई है, बस ऐसा कुछ भी नहीं है।
बाकी चूनी मंदिर का बहुत सुना हुआ है, वहाँ से इंडिया पाक बॉर्डर बहुत नज़दीक है, तो वो कोशिश करेंगे आपको दिखाने की अगर जा सके तो, या वैन वगैरह करा के जाएंगे अगर पॉसिबल हुआ तो, फिर निकलना है घर के लिए भी। तो दुआ ये करो कि खैरियत से पहुँचे। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अपने भाई गुलाम नबी जुनैद जी को दीजिए इजाज़त इस वीडियो को लिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए।